4 तरह की खामियां अगर जानवर में हैं तो उसकी कुर्बानी नहीं हो सकती। पहला जानवर लंगड़ा, जिसका पैर टूट गया हो। नंबर 2 पर आता है काना जानवर, जिसकी आंख निकली हुई हो। 3 पर आता है एकदम दुबला पतला जानवर, एकदम दिखने में हड्डियों का ढांचा हो। और चौथे नंबर पर आता है जो बीमार जानवर हो। आपको उसकी कुर्बानी नहीं देनी चाहिए। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका सींग टूटा हुआ हो या फिर जिसका कान कटा हुआ हो, उसकी भी कुर्बानी नहीं करनी चाहिए। सदकाए जारिया शेयर जरूर करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।